मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है तरुण छेत्री और आज संवाद 50 आया है उत्तराखंड की तरफ से। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से संवाद 50 आया है। और खुशखबरी है, जिन लोगों ने भी हाई कोर्ट का एग्ज़ाम दिया था अभी, तो उनकी टाइपिंग का आ चुका है। कनिष्ठ सहायक 133 कोड और आशुलिपिक 134 1 दिसंबर 2019 को जो हुआ था पेपर, उसका 12 तारीख को, ठीक है, अक्टूबर 12 तारीख को आपका टंकण की परीक्षा है। तो आप टाइपिंग में लग जाओ दोस्तों, ठीक है। टाइपिंग में जितनी जल्दी हो सके लग जाओ, क्योंकि टाइपिंग इसमें अब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं अब टाइपिंग के लिए भी कुछ वीडियो अपलोड कर दूंगा, जो कीज़ वगैरह होती हैं, जैसे कि आपका ऑल्ट 0170 से हमारा राष्ट्रीय जो हम लिखते हैं तो उसके नीचे का रा आता है, तो उस तरह की कुछ वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा। तो दोस्तों आप लग जाइए अब अपनी टाइपिंग में। और क्या बोलें, इसमें टाइपिंग ही है बस। और आपको पता ही है, एक सीट पर 4 जनों को बुलाया जाएगा, ठीक है ना। मतलब 4 जने एक सीट के लिए लड़ेंगे इसमें। तो टाइपिंग आपको इसमें अच्छी करनी है। 25 की स्पीड मांग रखी है, 25 की से ऊपर ही निकालना आप। और 95 जो परसेंट है उससे ऊपर आनी चाहिए आपकी एक्यूरेसी, मतलब कि 98 97 इतनी एक्यूरेसी रहनी चाहिए। 95 से कम रहेगी तो आपके नंबर कटेंगे। तो दोस्तों ध्यान रखना है, 95 से ऊपर हमें एक्यूरेसी निकालनी है। और टाइपिंग स्पीड भी हमारी 25 से ऊपर होनी चाहिए, ठीक है। ये मत सोचना कि 25 निकालनी है, 25 से ऊपर रखना है। कम से कम भी 27-28 तो निकाल लेना, 27-28 बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जिन लोगों का पेपर 6 नवंबर 2016 को हुआ था, उनकी भी टंकण आंसुलेखन परीक्षा है, ठीक है। लेकिन इनकी है 3 तारीख को, और अगले महीने मतलब नवंबर में है इनकी, ठीक है। तो अभी जो है वो है सिर्फ हाईकोर्ट वालों की 12, 13, 14, 3 दिन दे दिए हैं। 3 दिन में वो अपना काम कर देंगे। उसके बाद आंसू लिपिक वाले में आएंगे और वहाँ पे आंसू लिपिक वाले की होगी। तो दोस्तों आज के लिए इतनी सी जानकारी दी। वीडियो को शेयर कर देना ताकि लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना दोस्तों। धन्यवाद।